अरे चलो देखता हूँ क्या है इस बिल के अंदर। अरे राहुल हाथ मत डालो नहीं तो काट लेगा। नहीं मीना, इतना कमजोर हाथ नहीं है मेरा। यार ये बिल तो काफी बड़ी है। मीना शांत रहना, देखता हूँ इस बिल के अंदर क्या है। राहुल हाथ बाहर कर लो नहीं तो काट लेगा। तो क्या यार मीना, तुम तो डरा ही देती हो। चलो कोई बात नहीं, अब मैं इस बिल के अंदर पानी डालूंगा। तो चलो अब मैं पानी ले चलता हूँ। अरे मीना हट जाओ नहीं तो पानी तुम्हारे ऊपर पड़ जाएगा। तो चलो अब मैं इस बिल के अंदर सारा पानी डाल देता हूँ। अरे मीना रेडी हो जाओ, कहीं हाथ से निकल ना जाए। हाँ ठीक है राहुल, बस एक बार वो जानवर बाहर तो निकले, एक ही हाथ से पकड़ लूंगी। अरे मीना ये तो बाहर आ ही नहीं रहा है। राहुल लगता है ये ऐसे बाहर नहीं आएगा, तुम्हें अपना तीसरा जुगाड़ अपनाना ही पड़ेगा। हाँ मीना तुम बात तो सही कह रही हो। तो चलो शुरू हो जाते हैं। तो सबसे पहले इस पत्थर पर 2 छोटे-छोटे छेद करना है और फिर इस मशीन को अच्छे से इस पर फंसा देना है। तो अब ये फंस चुकी है। चलो अब मैं इस पाइप को टेढ़ा करता हूँ। जो लगा क्या हिस्सा। तो यार पाइप तो मुड़ चुकी है। चलो अब मैं इस बड़ी वाली पाइप को अच्छे से काट लेता हूँ। तो यार आप लोग भी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में पार्ट 2 लिख दो।